السلام علیکم اسٹوڈنٹس، میں ہوں آپ کا انسٹرکٹر عاطف نسیم اور یہ ہے آپ کا یوٹیوب چینل سائنس میڈ سینسیبل. آج کے لیکچر میں ہم ایس پیور میتھمیٹکس پیپر ون کا ایک دوسرا چیپٹر سٹارٹ کرنے والے ہیں جو کہ آپ کے سیلیبس کا 1.1 سیکشن ہے اینڈ دیٹ از کالڈ کوڈریٹکس. ٹھیک ہے، اس چیپٹر میں ہم کوڈریٹک اکویشن، اس کی سولوشن، اس کی سمپلیفیکیشن اور اس کے مطابق اس کے جتنے بھی کریکٹرسٹکس ہیں کوڈریٹک اکویشن کے، وہ ہم ڈیٹیل میں اسٹڈی کریں گے. کوڈریٹک اکویشن کے روٹس، ان کا نیچر کیا ہوتا ہے، وہ اس چیپٹر کے پورے ڈومین میں شامل ہیں. تو سب سے پہلے لیکچر کا آغاز کرتے ہیں اور اکویشن کو ڈیفائن کرتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ایکویشن کیا چیز ہے. تو ایکویشن از ڈیفائنڈ ایز ایکویشن از اے سٹیٹمنٹ انکلوڈنگ ٹرمز اینڈ آپریٹرز اینڈ ایکویلیٹی سائن وچ از ٹرو فار سم ویلیوز آف ان نونز. ایکویشن آپ کے ساتھ ایک سٹیٹمنٹ ہے، لیکن جیسے نام سے ظاہر ہے ایکویشن میں ایکول کا سائن ضرور ہونا چاہیے. اگر کسی سٹیٹمنٹ میں ایکول کا سائن نہیں ہوتا تو ہم اسے صرف ایکسپریشن کہتے ہیں، لیکن اگر ایکول کا سائن موجود ہو تو پھر ہم اس سٹیٹمنٹ کو ایکویشن کہتے ہیں. تو ایکویشن میں سب سے لازمی سائن یہ ہے کہ دیئر شوڈ بی این ایکویلیٹی، اور ہمارے ساتھ ایک لیفٹ ہینڈ سائڈ ہوگا، ایک رائٹ ہینڈ سائڈ ہوگا، اور درمیان میں ہمارے ساتھ ایکویلیٹی کا سائن ہوگا. پھر اس میں ٹرمز ہوتے ہیں آپ کے ساتھ، جو ہے وہ ٹرمز الجبرک ٹرمز ہو سکتے ہیں، وہ ٹرمز ٹریگنومیٹرک ٹرمز ہو سکتے ہیں، وہ لاگریتمک ٹرمز ہو سکتے ہیں. تو آپ کے ساتھ کچھ آئٹمز ہوں گے، کچھ ایلیمنٹس ہوں گے، کچھ ٹرمز ہوں گے، اور ان ٹرمز پر کچھ آپریٹرز اپلائی ہوئے ہوں گے. میتھمیٹکس میں آپ کے ساتھ بہت سے آپریٹرز ہیں، پلس، مائنس، ملٹی پلائی، ڈیوائڈ، ماڈولس، لاگ، سائن، کاز، یہ سارے آپریٹرز ہیں. تو ایکویشن میں کیا ہوتا ہے، ایکویشن میں آپ کے ساتھ ایک سٹیٹمنٹ وچ انکلوڈز سم ٹرمز، سم آپریٹرز اینڈ ایکویلیٹی سائن. اور ایکویشن ان نونز کی کچھ خاص ویلیوز کے لیے ٹرو ہوتا ہے. جیسے آپ ایک لینئر ایکویشن کنسیڈر کریں، ایکس پلس 3 از ایکول ٹو 5. سو دس ایکویشن از اونلی ٹرو وین ایکس از ایکول ٹو 2. اگر ایکس کی ویلیو آپ کے ساتھ 2 ہے تو یہ اس ایکویشن کو جسٹیفائی کرتا ہے، یا یہ اس ایکویشن کو سیٹسفائی کرتا ہے، یا ہم کہتے ہیں کہ دس ایکویشن از اونلی ٹرو وین دا ان نون ویلیو از 2. اس کے علاوہ آپ ایکس میں کوئی دوسری ویلیو پٹ کرو گے تو وہ ویلیو آپ کے ساتھ ایکویشن سیٹسفائی نہیں کرے گی، اور اس کو پھر ہم ایک فالس سٹیٹمنٹ کہیں گے. لیٹ سپوز اگر ہم ایکس کی جگہ 3 پٹ کر دیں، سو 3 پلس 3 از 6 اینڈ دیٹ 6 از ناٹ ایکول ٹو 5، تو یہ ایک فالس سٹیٹمنٹ ہمارے ساتھ آ جائے گا. تو ایکویشن میں یہ بات یاد رکھیں کہ ایکویلیٹی تو ہوتی ہے، لیکن فار سم اسپیسیفک ویلیوز آف ان نون وہ ایکویلیٹی ہوتی ہے. آپ اس ان نون میں ہر ویلیو پٹ نہیں کر سکتے، بلکہ آپ نے کچھ خاص ویلیوز پٹ کرنی ہوتی ہے، اینڈ دوز ویلیوز آر کالڈ دا روٹس آف دیٹ ایکویشن. ٹھیک ہے، ان ویلیوز کو ہم کیا کہتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ سولوشن سیٹ ہے، یا ان ویلیوز کو ہم روٹس آف دی ایکویشن کہتے ہیں. اور روٹس کو فائنڈ کرنے کے لیے الجبرا نے ہمیں رولز دیے ہیں، ہم وہ رولز اپلائی کر کے کسی بھی ایکویشن کو سالو کر سکتے ہیں. یہاں پر ایک بات یاد رکھیں کہ کبھی کبھار اس طرح ہوتا ہے کہ ہم الجبرک رولز کے مطابق روٹس تو فائنڈ کر لیتے ہیں، لیکن ان روٹس میں بھی کچھ آنسرز اس طرح ہوتے ہیں جو اپنے ایکویشن کو سیٹسفائی نہیں کرتے. ان قسم کے روٹس کو ایکسٹرانیس روٹس کہا جاتا ہے، یہ بات یاد رکھیں. تو بہت ضروری ہے کہ جب آپ کسی الجبرک سٹیٹمنٹ یا کسی بھی سٹیٹمنٹ کے آپ روٹس فائنڈ کریں تو ضرور ان روٹس کو دوبارہ ایکویشن میں چیک کیا کریں، تاکہ آپ کے ساتھ آنسر کریکٹ آتا ہے یا نہیں، یا وہ ایکویشن سیٹسفائی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا،
ये बात साबित हो सके, ठीक है। और अगर कोई रूट जो है रूल्स के मुताबिक आया लेकिन उसने अपने इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं किया, इसका मतलब वो एक्सट्रानियस रूट है और उसको फिर हमें अपने सॉल्यूशन सेट से एक्सक्लूड करना होगा, ठीक है। तो इक्वेशन और एक्सप्रेशन में आपको फर्क वो क्लियर होना चाहिए। दूसरा फर्क एक और भी जो है, हम अक्सर एक टर्म यूज करते हैं आइडेंटिटी की, ठीक है। जिस तरह ट्रिग्नोमेट्री में हम कॉस स्क्वेयर थीटा प्लस साइन स्क्वेयर थीटा इज इक्वल टू वन, इसको हम आइडेंटिटी कहते हैं। या फिर अलजेब्रा में आपके साथ ए प्लस बी होल स्क्वेयर इज इक्वल टू ए स्क्वेयर प्लस बी स्क्वेयर प्लस टू ए बी, इसे भी हम आइडेंटिटी कहते हैं। तो एक यहां पर इक्वेशन और आइडेंटिटी का फर्क भी समझ लें कि इक्वेशन इज ऑनली ट्रू फॉर सम वैल्यूज ऑफ अननोन, बट आइडेंटिटी इज ट्रू फॉर ऑल वैल्यूज ऑफ अननोन। अगर आप ए प्लस बी होल स्क्वेयर का फॉर्मूला देखें और इसमें आप ए और बी की कोई भी रियल नंबर वैल्यूज पुट कर दें, आपको हमेशा लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड से सेम आंसर मिलेगा। सो द डिफरेंस बिटवीन आइडेंटिटी एंड इक्वेशन इज दैट इक्वेशन इज ऑनली ट्रू फॉर सम स्पेसिफिक वैल्यूज ऑफ एक्स, बट आइडेंटिटी इज ट्रू फॉर ऑल वैल्यूज ऑफ एक्स, ठीक है। यहां पर जो मैंने आपको इक्वेशंस गिवन मैंने लिखे हैं, आप इसको कह सकते हैं कि दिस इज अ लीनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल। लीनियर इक्वेशन इसलिए क्योंकि इसमें एक्स का हाईएस्ट पावर आपके साथ वन है, और इन वन वेरिएबल इसलिए क्योंकि इसमें एक वेरिएबल है। अच्छा, इस इक्वेशन को आप कह सकते हैं कि दिस इज अ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स। लीनियर इसलिए क्योंकि इसमें एक्स और वाई वेरिएबल्स का हाईएस्ट पावर वन है और वेरिएबल्स इसमें दो है, तो इट इज अ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स। इस इक्वेशन को आप देखें तो इसमें हाईएस्ट पावर आपके साथ टू है और वेरिएबल इसमें एक ही यूज हुआ है एक्स, सो वी कॉल इट अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन वन वेरिएबल, ठीक है। तो ये दो आपके साथ लीनियर इक्वेशन है और ये तीसरा आपके साथ क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। आपके साथ क्यूबिक इक्वेशन भी हो सकता है और इससे हायर ऑर्डर्स के इक्वेशंस भी आप अपने लिए बना सकते हैं। यहां पर एक बात और भी याद रखें कि द हाईएस्ट पावर ऑफ अ वेरिएबल इन एन इक्वेशन इज आल्सो कॉल्ड डिग्री ऑफ द इक्वेशन, ठीक है। इसको हम डिग्री ऑफ द इक्वेशन भी कहते हैं। यहां पे इक्वेशन की डिग्री वन है, इस एग्जाम्पल में भी इक्वेशन की डिग्री वन है और इस एग्जाम्पल में इक्वेशन की डिग्री आपके साथ टू है। जी स्टूडेंट्स, तो बढ़ते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तरफ। क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो है हमारे साथ एक ऐसा इक्वेशन है जिसमें वेरिएबल का हाईएस्ट पावर जो होगा वो हमारे साथ टू होगा। सो एन इक्वेशन हुज हाईएस्ट पावर ऑफ अननोन और वेरिएबल इज टू इज कॉल्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन। जैसे एग्जांपल्स में आप देख सकते हैं एक्स स्क्वेयर इज इक्वल टू नाइन, एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर प्लस थ्री एक्स वाई इज इक्वल टू 16, या एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर प्लस जेड स्क्वेयर इज इक्वल टू 96। इसमें इस इक्वेशन को आप देखें तो आप इसे कह सकते हैं कि इट इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन वन वेरिएबल, और इस दूसरे इक्वेशन को आप देखें तो आप कह सकते हैं कि इट इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स, और इस तीसरे इक्वेशन को आप देखें तो आप कह सकते हैं कि इट इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन थ्री वेरिएबल्स। याद रखिए, जितनी किसी इक्वेशन में वेरिएबल्स की तादाद बढ़ती है उतना उसे सॉल्व करना मुश्किल हो जाता है। अगर एक इक्वेशन में एक वेरिएबल है तो आप उसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी इक्वेशन में एक से ज्यादा वेरिएबल्स हैं तो फिर उसकी सॉल्यूशन भी थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। एज अ जनरल रूल, जितने वेरिएबल्स होते हैं उतने इक्वेशंस रिक्वायर्ड होते हैं फॉर सॉल्यूशन, ठीक है। अगर आपके साथ किसी इक्वेशन में एक वेरिएबल है तो आप एक ही इक्वेशन को यूज करके उसके आंसर्स फाइंड कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी इक्वेशन में दो वेरिएबल्स हैं सो यू नीड मिनिमम टू इक्वेशंस टू सॉल्व इट कंप्लीटली एंड पार्टिकुलरली, ठीक है। अगर आपके साथ किसी इक्वेशन में तीन वेरिएबल्स हैं सो यू नीड थ्री इक्वेशंस टू सॉल्व इट कंप्लीटली, ठीक है। तो जितने आपके साथ नंबर ऑफ इक्वेशंस होंगे उतने आपके साथ जितने आपके साथ वेरिएबल्स होंगे
उतने नंबर ऑफ इक्वेशंस रिक्वायर्ड है फॉर द कंप्लीट पार्टिकुलर डिस्टिंक्ट सॉल्यूशन। जी स्टूडेंट्स, हमारा इस कोर्स में ताल्लुक सिर्फ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस इन वन वेरिएबल के साथ है, तो हम सिर्फ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस इन वन वेरिएबल को डिस्कस करेंगे। क्वाड्रेटिक इक्वेशंस इन वन वेरिएबल का जनरल फॉर्म आपने प्रीवियस क्लासेस में भी डिस्कस किया होगा, ए एक्स स्क्वेयर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल टू जीरो। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन वन वेरिएबल का जनरल फॉर्म है आपके साथ, और इसमें ये ए बी और सी जो है ये आपके साथ रियल नंबर्स हैं और ये कॉन्स्टेंट्स हैं, और एक्स जो है इसमें वेरिएबल है। ठीक है, इसमें आपके साथ जो बी और सी कॉन्स्टेंट नजर आ रहे हैं, इनकी वैल्यूज तो रियल नंबर्स में से कुछ भी हो सकती है, पॉजिटिव रियल नंबर भी हो सकती है, नेगेटिव रियल नंबर भी हो सकती है, और इसकी वैल्यू जीरो भी हो सकती है। लेकिन इस जनरल फॉर्म में ए पर कुछ कंडीशंस हैं। ए पे पहला कंडीशन ये है कि ए की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती। ठीक है, ए की वैल्यू जीरो इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि अगर ए की वैल्यू जीरो हो गई तो ये अपने साथ इस एक्स स्क्वेयर को भी जीरो कर देगा, और अगर ये पूरा टर्म यहां से गायब हो गया तो आपके साथ ये इक्वेशन क्वाड्रेटिक रह ही नहीं गई, ये इक्वेशन आपके साथ फिर एक लीनियर इक्वेशन बन गई है। ठीक है, तो इसलिए ए की वैल्यू, ए जो कि एक्स स्क्वेयर का कोफिशियंट है, वो एक्स स्क्वेयर का कोफिशियंट आपके साथ जीरो नहीं होना चाहिए। बाकी एक्स का कोफिशियंट जीरो हो या कांस्टेंट जीरो हो, वी डोंट केयर। ठीक है, बल्कि अगर इन दोनों में से कोई एक वैल्यू जीरो हो तो हमारा सॉल्यूशन आसान भी हो जाता है। लेकिन बहरहाल ए की वैल्यू जो कि एक्स स्क्वेयर का कोफिशियंट है, उसकी वैल्यू जीरो नहीं हो सकती। ठीक है, यहां पर एक जो है जनरलाइज बात याद रखें कि जरूरी नहीं कि ये ए बी और सी इसी ऑर्डर में आपको गिवन हो, हो सकता है यहां पे सी मेंशन हो, यहां पे बी मेंशन हो और यहां पे ए मेंशन हो। तो आप जनरलाइज फॉर्म में इसको इस तरह याद रखें कि एक्स स्क्वेयर का कोफिशियंट, एक्स का कोफिशियंट और कांस्टेंट। ठीक है, तो एक्स स्क्वेयर के कोफिशियंट को यहां पे हमने ए कहा है, लेकिन जरूरी नहीं कि हर बार यहां ए ही हो। इसी तरह एक्स के कोफिशियंट को हमने यहां बी कहा है और कांस्टेंट को हमने यहां सी कहा है। तो आप ए बी और सी याद मत रखें, आप याद रखें एक्स स्क्वेयर का कोफिशियंट, एक्स का कोफिशियंट और कांस्टेंट। ठीक है, तो एक्स स्क्वेयर का जो कोफिशियंट है उस पे पहली कंडीशन हमारे साथ है कि दैट कैन नॉट बी जीरो। दूसरी बात यह है कि वो एक्स स्क्वेयर का कोफिशियंट आपके साथ पॉजिटिव होना चाहिए। अगर वो नेगेटिव भी हो तो कोई ऐसा मसला नहीं है, आप सारे अल्जेब्रिक रूल्स अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फॉर अ गुड प्रैक्टिस अच्छी बात यह है कि जो टर्म जिस इक्वेशन जहां से स्टार्ट करता है, इट इज अ गुड प्रैक्टिस के दैट वैल्यू इज पॉजिटिव। ठीक है, क्योंकि ए जो है जो एक्स स्क्वेयर का कोफिशियंट है, यहां से इस इक्वेशन की इब्तिदा होती है, तो ये वैल्यू पॉजिटिव होना अच्छी बात है, इससे पॉजिटिविटी का अंदाजा चलता है। हम कह सकते हैं कि वी आर पॉजिटिव पीपल, सो देयरफॉर वी स्टार्ट एवरी इक्वेशन विद प्लस साइन। सो दिस इज नॉट एज मच इम्पॉर्टेंट, ये इतना जरूरी नहीं है, लेकिन अगर ये हो तो दिस इज अ गुड प्रैक्टिस, ये अच्छी बात है। कुछ इक्वेशंस पर प्रैक्टिस करते हैं और उसमें ए बी और सी की वैल्यूज जो है वो फाइंड करते हैं आपके साथ। पहला इक्वेशन बहुत सिंपल इक्वेशन है, इसमें आपके साथ ये वैल्यू जो है ये ए की है, ये वैल्यू आपके साथ बी की है और ये वैल्यू आपके साथ सी की है। जब भी आप कंपैरिजन से ए और बी और सी की वैल्यूज निकालना चाहें तो सबसे पहले आपने देखना है कि क्या कंपैरिजन आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते, और उसके लिए जरूरी बात यह है कि आप जिस फॉर्मूला को अपने स्टैंडर्ड के साथ कंपेयर कर रहे हैं उस फॉर्मूला में दोनों जगह पर प्लस का साइन होना चाहिए, क्योंकि स्टैंडर्ड में भी प्लस का साइन है, और आपका फॉर्मूला इक्वल टू जीरो होना चाहिए क्योंकि स्टैंडर्ड में भी इज इक्वल टू जीरो है। ठीक है, कंपैरिजन हम तभी करते हैं
जब उन इक्वेशंस में हम सिमिलरिटीज प्रोड्यूस कर लें तब हम कंपैरिजंस करते हैं। कंपैरिजंस जनरली नहीं होते कि बस आप अपनी मर्जी से किसी भी वैल्यू को किसी दूसरे वैल्यू के साथ कंपेयर कर दें या उसको इक्वल कर दें। आपने सबसे पहले फॉर्मूला में दोनों जगह पर प्लस लाना है और आंसर को इक्वल टू जीरो करना है, तभी आप कंपैरिजन कर सकते हैं। जैसे इस इक्वेशन में देखें, इस इक्वेशन में आप डायरेक्टली कंपैरिजन नहीं कर सकते क्योंकि इक्वल टू जीरो तो मौजूद है, लेकिन फॉर्मूला में यहां पर हमने प्लस लाना है क्योंकि जनरल फॉर्म में भी आपके साथ प्लस है। सो हम इस फॉर्मूला को इस तरह लिख सकते हैं कि 5x² प्लस माइनस 3 × x प्लस -2 = 0। तो इसके बाद आप कह सकते हैं कि x स्क्वायर का कोफिशियंट जिसको हम a कहते हैं, दैट वैल्यू इज 5, b की वैल्यू यहां पे -3 है और c की वैल्यू यहां पे -2 है। इसी तरह इस इक्वेशन की तरफ आए, इस इक्वेशन में आप देखें तो a आपके साथ नेगेटिव है। इसमें कोई मसला नहीं है कि a आपके साथ नेगेटिव है, आप क्लियरली कह सकते हैं कि a की वैल्यू -3 है, b की वैल्यू 2 है और c की वैल्यू 5 है। लेकिन जैसे हमने कहा कि इट इज अ गुड प्रैक्टिस कि आपके साथ a की वैल्यू पॉजिटिव हो, तो उसके लिए आप इन तीनों टर्म्स को राइट हैंड साइड पे शिफ्ट कर दें तो आपके साथ ये इक्वेशन कुछ इस तरह हो जाएगा, 3x² -2x -5 = 0। और इसके बाद आप लिख सकते हैं कि हमारे साथ a की वैल्यू यहां पे 3 है, b की वैल्यू -2 है और c की वैल्यू आपके साथ -5 है। ठीक है, लेट्स सपोज आपके साथ अगर एक इक्वेशन है और वो इक्वेशन आपको इस तरह मेंशन है कि x² प्लस 9 = 0। ठीक है, इस इक्वेशन को अगर आप देखें तो आपको पता लग जाएगा कि इस इक्वेशन में x वाला कोफिशियंट मौजूद नहीं है। ठीक है, x यहां पर आपको कहीं नजर नहीं आ रहा, लेकिन जनरल फॉर्म में तो x मौजूद है, तो तब तक आप कंपैरिजन नहीं कर सकते जब तक इस फॉर्मूला में भी आपने x को इंक्लूड ना किया हो। और उसका एक ही तरीका है कि आप इसको इस तरह लिख लें कि x² प्लस 0 × x प्लस 9 = 0। तो ये x हमें इस इक्वेशन में इसलिए नजर नहीं आ रहा क्योंकि x का कोफिशियंट आपके साथ यहां पे 0 है, और इसके बाद हम कंपैरिजन कर सकते हैं एंड वी कैन राइट द वैल्यूज कि आपके साथ a की वैल्यू यहां पे 1 है, b की वैल्यू आपके साथ 0 है और c की वैल्यू आपके साथ यहां पे 9 है। तो इस लेक्चर में हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इक्वेशन, इक्वेशन और एक्सप्रेशन में फर्क, इक्वेशन और आइडेंटिटी में हमने डिफरेंस डिस्कस किया, और फिर जनरल फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमने डिस्कस किया। नेक्स्ट लेक्चर में इसे और भी एलेबोरेट करेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। थैंक यू स्टूडेंट्स।